हेलो फ्रेंड्स, मैं कुमुद फिर भी न्यूज़ में आपका स्वागत करती हूँ। आज के इस हेल्थ वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप मिनटों में सर्दी जुकाम से राहत पा सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि इस हेल्थ वीडियो को जो बदलते मौसम में आपकी सेहत की रक्षा करने में आपकी बेहद मदद करेगा। टिप्स 1, गर्म पानी से गरारे। बदलते मौसम के कारण यदि आपके गले में प्रॉब्लम हो गई है, जैसे आपका गला बैठ गया है, खराब हो गया है, तो अब आप घबराएं नहीं। इसके लिए आप 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच सेंधा नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर ले और इसके बाद इस पानी से आप गरारे करें। आप पाएंगे कि आपकी सर्दी, गला दोनों ही ठीक हो गया है। टिप्स 2, जिंजर टी यानी अदरक की चाय। हमारे शरीर की सर्दी को दूर करने के लिए जिंजर टी बहुत हेल्पफुल होता है। जैसा हम सब जानते हैं दोस्तों, अदरक के अंदर एंटीसेप्टिक बहुत ज़्यादा पाया जाता है, जो हमारे शरीर में पाए जाने वाले बैक्टीरिया, जर्म्स को दूर करके हमें सेहतमंद बनाता है। टिप्स 3, तुलसी का पत्ता। यदि आप सर्दी जुकाम से परेशान हो गए हैं दोस्तों और बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हैं, तो आप तुलसी के पत्ते को शहद में भिगोकर 2-2 घंटे बाद खाएं। इसके सेवन से आपकी सर्दी जुकाम कुछ ही घंटों में गायब हो जाएगी। टिप्स 4, अदरक, काली मिर्च और तुलसी का मिश्रण। अगर आपकी सर्दी ज़ोरों से है, आपको बार बार खांसी जुकाम आ रहा है, तो इसके लिए आप अदरक के कुछ पीसेस, काली मिर्च के कुछ दाने और तुलसी के कुछ पत्तियों को एक साथ पीसकर इसका मिश्रण बना लें और इसके बाद इसमें शहद मिक्स करके इसका सेवन करें। सर्दी जुकाम में आपको बेहद आराम मिलेगा। यदि आपको मिनटों में सर्दी जुकाम से राहत वीडियो पसंद आई हो और आप आगे भी ऐसी हेल्थ एंड ब्यूटी वीडियो देखना चाहते हैं, यदि आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक, कमेंट और फॉलो ज़रूर करें, और यदि आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो फिर भी न्यूज़ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।